We want to interact with the parents as well as children and as well as teachers enrolled in this teaching learning program. I myself is vice principal and in charge principal of the Kendriya Vidyalaya. And teachers connected are Devesh sir. I think you all very well know him. He's primary teacher and taking first class. Mr. Manoj Sahu, he is also acting as in charge HM of the Vidyalaya, senior most PRT also. Wonderful teacher Parul Sharma ma'am. She is also connected, well connected with you. And another Priyanka ma'am. I am unable to find Priyanka ma'am. If you are here or if you are connected, ma'am, you switch on your video if possible. Yes. If you switch on your video if possible. So as I discussed, this is feedback program. Today we will collect feedback from students, teachers, as well as from the parents. How this online classes are going on? How you are feeling and how we can improve these classes? हम और क्या कर सकते हैं इसके इम्प्रूवमेंट के लिए? तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पेरेंट्स से ही. वैसे मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ. हमारी सबसे ज्यादा जो स्ट्रेंथ है विच आर अटेंडीज इन द फर्स्ट क्लास एंड ट्वेल्थ क्लास, जो सबसे ज्यादा ऑनलाइन क्लास में जुड़े हुए लोग हैं, बच्चे हैं, वो सबसे ज्यादा फर्स्ट क्लास में है और ट्वेल्थ क्लास में. बाकी क्लासेस में थोड़े अटेंडेंस कम है, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है कि फर्स्ट क्लास के बच्चे लगभग 100% हमारी अटेंडेंस है. एंड ये इसके लिए आप लोग भी बहुत बधाई के पात्र हैं और हमारे जो टीचर्स हैं जो आपके साथ जुड़े हुए हैं वो भी बहुत बधाई के पात्र हैं. तो शुड वी स्टार्ट, पेरेंट्स से स्टार्ट करें? तो सबसे पहले मैं पूछना चाहूंगा कि आप लोग या आपके बच्चे ऑनलाइन क्लास को कैसे एंजॉय करते हैं? क्या वो एंजॉय करते हैं? Yes, sir. How does your ward enjoy the online teaching and learning? I request parents to answer. Yes, sir. Yes, sir. This is Anand's parents. This is Magesh. And So due to this pandemic, the children were not able to go outside and talk to anyone. But this online platform made really, you know, some sort of relief for the kids, where they can interact with the parents or their friends on their class and section. And music classes, wherever they are into it, whatever the classes we have, they have some kind of, you know, relief, you know, from the pandemic. So it's really good, online classes. Great. Koi dusre parent agar chahe to? This is Nidisha's mother speaking, sir. Sir, actually, my kid, she'll be very joyful during the online class and she'll enjoy the online class a lot. I didn't expect this from her because it is the first time which is introduced to this age group. So, like, she's literally enjoying this class, online classes. Great. Good. Good to hear from you. दूसरे पेरेंट अगर चाहे तो फीडबैक देना चाहे. दिस इज डॉक्टर श्याम भवे, कृपा न्यूज मदर. सर, एक्चुअली वी हैड सो मच ऑफ अप्रहेंशन कैसा होगा विजुअल क्लासेस, बिकॉज वी बीइंग इन अ प्रोफेशनल फील्ड इट इज डिफिकल्ट फॉर अस, एंड मेंटेनिंग द स्ट्रेंथ एंड डेकोरम ऑफ द फर्स्ट स्टैंडर्ड क्लासेस इज रियली इम्पेकेबल पेशेंस लाइन और अ ट्रायल फ्रॉम द टीचर सर, एंड स्पेशली पारुल मैम एंड देवेश सर. They have done there is no words. They keep the interaction one to one. This thing, everything is going in a very good flow, sir. Actually, huge the things are done by the teachers for the kids. Thank you, ma'am. Sir, I want to tell. Sir, observing these classes, Devesh sir, Priyanka ma'am, Parul ma'am, Manoj sahu, they are doing a wonderful job. Even if you see classes of Devesh sir, he is taking from board and in his room also. Door ko unhone kya bana diya? Board bana diya, and from there he is teaching. Aur aapko ek aur cheez batao, network ki kitni problem hai, quarters mein network ki problem, even then they are finding out the solutions. And yes, simply it is because your motivation is there, because your walls are connected with us. So now coming to another question. अभी बच्चे प्री प्राइमरी क्लास से निकल के और डायरेक्ट प्राइमरी में फर्स्ट क्लास में आए हैं, दूसरा उनको डायरेक्ट ऑनलाइन टीचिंग में आना पड़ा, यानी इंटरेक्शन नहीं हुआ,
बच्चों से इंटरेक्ट नहीं हुए, तो कई सारी एक्टिविटीज मिस भी हुई. तो आई वॉन्ट टू नो योर व्यूज कि हाउ योर किड्स आर मिसिंग दीज एक्टिविटीज इन ऑनलाइन क्लासेस एज कम्पेयर टू फेस मोड. जो फेस टू फेस मोड है वो किस तरह से वो मिस करें. तो कुछ और पेरेंट्स अगर चाहें. यस सर, आई एम हाय कलप्रिया, आर्यन्स मदर. सो आई जस्ट वांट टू से कि स्पोर्ट्स क्लास बहुत ज्यादा मिस करते हैं वो, क्योंकि अभी बिकॉज ऑफ कोरोना दे कैन नॉट गो आउट एंड प्ले. तभी रेगुलर स्कूल होता तो उनको एक प्लेइंग टाइम मिलता, दे कैन मेक मोर फ्रेंड्स, और टीचर से भी फेस टू फेस इंटरेक्शन में कनेक्टिविटी ज्यादा रहता है. एंड प्रेयर क्लासेस वो सभी मिस कर रहे बच्चे. ओके ओके, ये बिल्कुल सही है. स्पोर्ट्स हम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं इसमें, और तो मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि बच्चों को थोड़ा इस तरह से, तो हम प्लानिंग कर लेते हैं चलो यहीं पे कि हम स्पोर्ट्स ऑनलाइन स्पोर्ट्स एक्टिविटीज कुछ कंडक्ट करवा सकते हैं. देवेश सर, वी विल थिंक अबाउट दिस आल्सो. यस सर, वी आर प्लानिंग फॉर अ वर्चुअल टूर आल्सो. आई टॉक टू पारुल मैम कि अगर वो आज शाम को या कल शाम को जब भी उधर रॉक गार्डन की तरफ जाएंगे तो हम वहां से बच्चों को एक बार कनेक्ट करके इवनिंग में रॉक गार्डन का एक वर्चुअल टूर करा सकते हैं. और साहू सर से बात करेंगे तो वो, या फिर मैं खुद यहाँ पे अपना जो हमारा बीच है ये मंजिल बीच, तो हम वहाँ पे जाके भी बच्चों के साथ एक ऑनलाइन कनेक्टिविटी के साथ रहेंगे. कुछ गेम्स, ऑनलाइन गेम्स मैं प्रिपेयर कर लूँगा, या हमारे सीसी इंचार्ज से बात करके कुछ ऑनलाइन गेम्स तैयार करेंगे जो बच्चे अपने एंड पे वहाँ पे जाके खेल सकते हैं, और उससे मे भी थोड़ा सा एंटरटेनिंग उनको भी रहेगा और हम लोग भी थोड़ा सा अपना फील कर पाएंगे फ्री बच्चों के साथ. गुड सर, गुड सर. और कोई पेरेंट अगर फीडबैक देना चाहे. सर बच्चों के पेरेंट्स, सर पेरेंट्स, सर बच्चे लोगों के साथ थोड़ा इंटरेक्शन, बच्चे लोग बच्चे बच्चे इंटरेक्शन करने का कुछ सुविधा कर सकते हैं, दैट विल बी रियली ग्रेट. हां हां हां, वी विल प्लान सर, डेफिनेटली श्योरली वी विल प्लान दिस. हमारे पास बहुत एक्टिविटीज हैं और अगर आप ऐसे सजेशन देंगे तो डेफिनेटली वी विल कम आउट विद दिस. So interaction with the teachers and children also should be there, sir. One class only for talking. Okay. This is great suggestion. Good suggestion. Yeah. So Parul ma'am, Devesh sir, and other teachers also, I request you to plan this, and we will have one day for this interaction. Fun day already we are having. So on that day we can do. Sure, sir. Other parents. सर, दाक्षायणी की माँ बात कर रही हूँ. हाँ हाँ बताएं मैम. ये ऑनलाइन क्लास से अच्छे तो सीखते हैं, लेकिन ये कम्युनिकेशन गैप है ना सर, टीचर के साथ और स्टूडेंट्स के साथ, वो थोड़ा उनको नहीं मिल रहा है सर. ओके, बाकी सभी अच्छे से पढ़ाते हैं टीचर, सभी लोग वो एंजॉय भी करते हैं, और जो लॉकडाउन में वो जो टाइम पे नहीं करते थे अभी क्लास है करके सभी एक्टिविटीज टाइम पे करते हैं मॉर्निंग, और जो हम लॉकडाउन में जो पहले सीखा दो बात नहीं बोलते, अभी क्लास है पूछते हैं मैडम सर ऐसे करके, थोड़ा एक दे रेस्पॉन्सिबिलिटी दिखाते हैं सर. एक फायदा और है इसमें कि आप भी देख पा रहे हैं कि टीचर्स कैसे पढ़ा रहे हैं, आप डायरेक्ट टीचर्स को देख पा रहे हैं तो आपको पता लग रहा है कि हमारे टीचर्स कैसे हैं, है ना, और आप डायरेक्ट सजेशन भी दे सकते हैं. बहुत अच्छा हुआ ये ऑनलाइन क्लास, नहीं तो जो पहले सीखा था वो भूल जाने का ये होता था क्या सिचुएशन रहता, अभी वो तो नहीं, और जो पहले सीखा वो अभी नया भी सीख रहे हैं सर. अच्छा हो रहा है, थोड़ा ये है कम्युनिकेशन गैप बच्चों के साथ और टीचर्स के साथ, इतना ही सर. एनी अदर पेरेंट? और एक पॉइंट है सर कि जो ऑनलाइन क्लासेस में होता है ना कि एक डिसिप्लिन जो चीज होती है ना, जो एक सिक्स क्लासेस है, वो चीजें अभी थोड़ा सा उतना नहीं हो पा रहा है. चीजों को क्या है ना सर, एटलीस्ट फॉर द टाइमिंग अगर हम उनको ये चीज बता सकते हैं ना कि जैसे कि कोई भी एक एक्टिविटी में हम उनको कि हाँ डिसिप्लिन, ये मैनर्स,
उसका भी एक अलग से अगर कुछ कर सकते हैं तो सर ज्यादा अच्छा रहेगा, जैसे कि मैनर्स का एक रहेगा पूरा चार्ज। हाँ ये करना है क्योंकि बच्चे भी घर में ही रह रहे हैं, तो बाहर की चीजों से ये उनका धीरे धीरे चला जा रहा है। अभी क्या है, जैसे मोबाइल मोबाइल के साथ में एक्टिव है, बट उसके साथ में एक नेगेटिव पॉइंट भी जुड़ जाता है, वो है कि मोबाइल के साथ में उनका अटैचमेंट बहुत ज्यादा हो रहा है, पहले के जैसा नहीं है। तो चीजों को थोड़ा सा डिसिप्लिन में फिर से मेंटेन करने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट इट विल कम। Surely, surely, sir. So, coming to another thing, थोड़ा सा हम डिफिकल्टीज की बात करते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस हैं, नेटवर्क इश्यूज भी हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो थोड़े से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आप लोग क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं ड्यूरिंग दिस ऑनलाइन क्लास, और बच्चे भी क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, सर क्या डिफिकल्टीज है? राइट ही इज फेसिंग द प्रॉब्लम विद राइटिंग सर, हेलो सर, यस यस राइटिंग प्रॉब्लम, बिकॉज हाँ इफ द टीचर इज देयर ही कैन सी ऑन द बोर्ड एंड राइट सर, द प्रॉब्लम इज फॉर अस ऑल्सो सर, वी हैव टू मेक टू राइट ऑन द पेपर एंड ही इज कॉपीइंग दैट, दिस इज ए हाँ प्रॉब्लम सर, तो पेरेंट्स की जिम्मेदारी भी काफी हो गई है। पहले यस क्लास सर, में तो उसमें करवाया जा सकता था, हाँ वी हैव टू नाउ सिट बिसाइड बिहाइंड हिम, यस we are यस making him to listen the classes and afterwards we have to write on a paper and make him to write the homework. सो नाउ इन ऑनलाइन क्लासेस वी आर कलेक्टिवली टीचिंग। यस सर, प्लीज ओके ओके सी दैट सर, राइटिंग विल बी अ प्रॉब्लम फॉर द फर्स्ट स्टैंडर्ड किड्स आफ्टरवर्ड्स सर, बिकॉज़ दे यस डोंट नो यस हाउ यस टू राइट. यस यस दैट इज जेन्युइन प्रॉब्लम। अदर अदर पेरेंट्स सर स्पेशली sir, especially for the both the parents who are working, so we can't make a time for the online classes, though that's a big hurdle here, but still we make time, sometimes even we miss the classes also. Yes. Now, alone what that student is doing, you generally don't come to know sometimes in online classes. And also we are also not aware sometimes that that children he switched on this his mobile and whether he's playing or is if he has not switched on his that video, then what he is doing, teachers are also not going to know. That is also one of the major difficulty we are facing. And mostly that working parents, this problem is with the working parents. Yes. Any other parent? So now next is another, we have come to know, we now different suggestion we have got. For example, एक पेरेंट ने बोला कि हमें स्पोर्ट्स का अगर कुछ हो जाए, दूसरा सर एटिकेट्स मैनर्स का है, सर और योगा कुछ करवाएंगे तो सही रहेगा सर। सुबह सुबह सब बच्चे लोग 5-6 बजे सब उठ के करेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि मेरा बच्चा इतना आलसी है, वो उठने के लिए 9 बजे कर देता है, क्लास के 10 मिनट पहले उठता है। योगा 6 बजे तो बहुत मुश्किल है अभी हमारे साथ, लेकिन हम योगा क्लास एक रख सकते हैं। देवेश सर आपका क्या सजेशन है? सुबह सुबह रखेंगे तो ये लोग थोड़ा जल्दी कभी उठेंगे सर, नहीं तो लास्ट मिनट गोल, जैसे ये लोग 9 बजे उठ के 9-10 10 बजे का क्लास के लिए 9:50 के लिए उठते हैं। अगर हम बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं तो ऐसा मुझे अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं डेली जाता हूँ तो वहां से हम लोग बच्चे ज्वाइन कर पाए तो मे डेफिनेटली हम बी तो तैयार हैं। हो सकता है कि कुछ पेरेंट्स इसमें प्लीज क्वेश्चन, क्योंकि अभी लास्ट टाइम कुछ क्लासेस कंप्लीट थी अर्ली मॉर्निंग, तो कुछ पेरेंट्स ने इसमें भी कुछ क्वेश्चन रेज किए कि सर इतना अर्ली मॉर्निंग हम लोग लेट नाइट आ पाते हैं, उस तरीके से नहीं ज्वाइन हो पाते हैं जल्दी। कुछ कुछ क्लासेस नरेंद्र सर ने या मैंने भी एक दो बार कभी 7:30 के अराउंड कुछ रखा था, तो उस टाइम पे पेरेंट्स ने, कुछ पेरेंट्स होते हैं जो अर्ली मॉर्निंग उठना पसंद करते हैं, कुछ पेरेंट्स होते हैं लेट नाइट वर्किंग का भी कुछ का प्रॉब्लम रहता है, कि इस वजह से हो सकता है कि जो मॉर्निंग में 6 o'clock नहीं हो सकता है, लेकिन हम अगर आप बोलेंगे तो योगा क्लासेस के लिए डेफिनेटली हम आशा मैम से या मैं खुद या जो भी हमारे योगा एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात करके कुछ मॉर्निंग के सेशन में भी 8:30 और 9 o'clock के अराउंड रख सकते हैं। यस सर, सॉरी फॉर फेयर। दैट, बिकॉज मैं बोलने का मतलब क्या है कि सर यहाँ पे पेरेंट्स भी थोड़े लेजी हैं, नो तो प्रॉब्लम बच्चे भी सर, उनके साथ अभी लेजीनेस इंक्रीज हो रहा है, इसलिए और कुछ नहीं सर। नहीं, एटलीस्ट सुबह कुछ उठ के दोनों योगा करेंगे देख कर एटलीस्ट।
पहले एक्सरसाइज होता था, पहले एक्सरसाइज सेशन था तो बहुत मजा आता था। सब बच्चे लोग सुबह उठ के पेरेंट्स को तंग करते थे कि चलो एक्सरसाइज करो पापा, आप नहीं करोगे तो मुश्किल हो जाएगा बोलकर। तो योगा रहेगा तो एटलीस्ट पेरेंट्स को भी एक पुश मिलेगा, सुबह चलो उठाओ बच्चों को तो उठाओ, एटलीस्ट हम तो सो रहे हैं, एटलीस्ट बच्चों को तो उठाओ। हम कुछ एक्टिविटी प्लान करेंगे जिसमें जेंट्स बच्चों लोगों का ये को प्रॉब्लम होगा, लेकिन लेडीज लोगों का ये प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि हमें सुबह उठ के ब्रेकफास्ट बनाना पड़ता है, खाना बनाना पड़ता है, वो सब काम रहता है हमको, तो हमें तो नहीं होगा सर सुबह सुबह ये सब। मैडम जस्ट जस्ट अ ट्राई सर, आप देखिए कैसा है, आपकी अवेलेबिलिटी भी ओके देखिए। मगर मेरा एक छोटा सा सजेशन था कि सुबह सुबह बच्चे लोगों का कंसंट्रेशन लेवल भी बढ़ेगा उससे, और कुछ नहीं। यस चलो सर, हम स्लीपिंग ट्राई टाइम करते हैं में कि कुछ डिस्टर्ब हो गया है सर। एक्टिविटीज ऐसे करेंगे, एक्टिविटीज की आपको वीडियो, जैसे अभी हमने एक फिट इंडिया मोमेंट का पूरा एक फिट इंडिया वीक सेलिब्रेट किया था, उस टाइम पे पेरेंट्स के साथ साथ जो बच्चे टीचर सभी लोग इंक्लूड होके पूरा सेशन में उन्होंने पार्टिसिपेट भी किया, बहुत सारे बच्चों ने अपना वीडियोज भी उधर भेजे थे। हम ट्राई करेंगे कि एक बार फिर से कुछ वैसा ही वीक के बजाय अब हम पूरा मंथ और ईयर ऐसे प्लान करेंगे कि वहां पे कुछ मॉर्निंग सेशन में 5 और 10 मिनट्स के, या फिर 2 मिनट या 3 मिनट के कुछ वीडियो मॉर्निंग के, पेरेंट्स अपने वीडियो बना के या बच्चों के साथ अपने वीडियो बना के वो हमें सेंड कर सकते हैं। तो इस और जो बेस्ट वीडियो होगा, जिन्होंने सबसे अच्छा बेस्ट योगा किया होगा, उसे हम अपनी तरफ से कुछ उनके मोटिवेशन के लिए कुछ प्राइज या कुछ एक कॉम्पिटिशन टाइप का कुछ रखेंगे। उससे हो सकता है कि कुछ पेरेंट्स मोटिवेट होंगे और बच्चे भी शायद उसके लिए बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे कि एक बार अगर किसी को प्राइज मिलता है तो मे बी वो अगली बार के लिए और अच्छा। यस हाँ, मैं विहान मिश्रा फर्स्ट सी की मम्मी बोल रही हूँ। हाँ जी, हाँ, बताएं मैम। सर, मतलब मुझे ये कहना है कि अभी जब से ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई हैं तब से काफी टीचर्स चेंज हो चुके हैं, तो इस वजह से बच्चे थोड़ा डिस्टर्ब हो जाते हैं और चीजों को समझने में उन्हें तकलीफ होती है, क्योंकि जिस टीचर को वो समझ पा रहे हैं या सुन पाते हैं या काफी घुल मिल जाते हैं, तो फिर नए टीचर के साथ उन्हें घुलना मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो अभी जैसे इंग्लिश मैम थी कविता मैम, वो चले गए, अभी प्रियंका मैम आई है, तो थोड़ा बच्चों को लगता है मम्मी मुझे मैम क्या बोल रहे हैं, ठीक से नहीं समझ में आता या कुछ भी, तो थोड़ा चीजों का है परेशानी है आप बच्चों बिल्कुल को। सही है। एक्चुअल में मैम वो हमारी उससे थोड़ा बियॉन्ड था स्थिति से, क्योंकि दोनों दो टीचर हमारी जो फर्स्ट क्लास में थी वो रिजाइन कर चुकी हैं, जी इसलिए मैं नेक्स्ट टीचर शोभा लगाना मैम पड़ा। और भी शायद कविता मैम काफी अच्छी टीचर थी, यस हमने उनको रोकने की कोशिश भी की, लेकिन बिकॉज उनका कहीं सिलेक्शन हो गया तो इसलिए उनको जाना ही पड़ा, तो हमने उनको डेफिनेटली रिप्लेस किया। पर आगे से बिल्कुल इसका ध्यान रखेंगे भी बड़े बच्चे होते तो शायद इन चीजों को समझ पाते, बट उन्हें क्या वही टीचर चाहिए जिसके साथ वो शुरू से पढ़ रहे हैं, सही ये है आदत उन्हें एलकेजी यूकेजी से लगी हुई है, तो वो काफी परेशान हो जाते हैं कि अभी न्यू टीचर आए हैं, उनके साथ थोड़ा इंटरेक्ट होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है बच्चों को। पेंडेमिक जो सिचुएशन है इसमें दोनों तरफ प्रॉब्लम रही है, कुछ चीज हमारे टीचर्स के साथ भी प्रॉब्लम रही, कुछ छुट्टियों पे भी रहे हैं और कुछ टीचर रिजाइन भी हुए, इसके कारण ही थोड़ी प्रॉब्लम है। वी विल ट्राई टू सॉर्ट आउट दिस। थैंक यू मैम। थैंक यू सर। सर एक्चुअली आई एनी अदर वांट टू सजेशन? सर एक्चुअली आई वांट टू ऐड फॉर वन मोर पॉइंट फॉर दिस टीचर्स, क्योंकि फॉर किड्स देयर इज साइकोलॉजिकली दे हैव कॉन्फिगर्ड दैट इज अ मैथ्स इज देवे सर एंड इंग्लिश यूएस इज पारुल मैम, इट इज समथिंग लाइक दैट, सो इफ एनी चेंज दैट मेक्स अ रियली हैम्पर द किड देन दे स्टार्ट मिसिंग द मैथ्स in other teachers, so please I want that same teachers, it will be very favorable for the kids. Yes, surely. Yes, any other suggestion for this online classes? कि ऑनलाइन क्लास में और क्या किया जा सकता है इम्प्रूवमेंट के लिए? सर नाउ एक्चुअली द किड्स बिकॉज दिस इज द फर्स्ट स्टैंडर्ड दे हैव कम फ्रॉम द डिफरेंट स्कूल, सो दे डोंट नो लाइक हाउ इज देयर स्कूल, हाउ इज देयर क्लासरूम, हाउ इज देयर यूनिफॉर्म्स, एवरीथिंग, सो इफ यू कैन मेक अ one tour, one day tour or to the school, it will be very beneficial for them. Sure, we will do. Okay, thank you. Yes, any other suggestion? So now we have come to some suggestions. First, yoga class. Second, some sports activities, and that teachers changing. This was beyond our condition, but we will try to maintain that. And another is virtual tours. So we have already instructed teachers about this.
school virtual tour will be connected. I think initially also some teachers did that, but now again we will do this. And any other suggestion if needed? And yes, sir. Anand's parents. Anyways, in school, normally if you go, the first thing will be starting with the prayer, right? So that will be great if we can kickstart with the prayer on every day before the classes. So that will give some kind of rhythm to the students also, like what they need to go through on everyday basis. So that for the second year, that will really work out for everyone. Sir, very good suggestion. Actually, we are working on that. Actually, we have started virtual prayers. Daily virtual prayer is there from 4th standard to 12th. But actually, since these kids are very small to participate virtually, so we have not implemented that program. But if that suggestion came from you, your side, so certainly we will do. पहले हम सोचे थे कि शायद फर्स्ट सेकंड बच्चों को वर्चुअल प्रेयर में उनको कंफर्टेबल शायद फील नहीं होगा, लेकिन अगर आप अगर कोऑपरेट करें तो ये तो हमारे लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी हम डेली हमारे स्कूल में प्रेयर होती है, वर्चुअल प्रेयर होती है. हर क्लास का एक टर्न है, तो टीचर्स जुड़ते हैं और एक क्लास जुड़ती है, एंड एक वर्चुअल प्रेयर हो रही है, डेली हो रही है. पर हमने छोटी क्लास को इसलिए बाहर रखा क्योंकि थोड़ा लग रहा था कि शायद वो कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे, नेटवर्क प्रॉब्लम भी हो सकती है. But if it is coming from your side, definitely we will implement this. We will continue this. Yes, sir. Because 10 o'clock, if the class starts, then at least before 5 minutes also, if we start, that will merge with the classes. So both the things will work out together, because the command and control is taken by the teacher, right? So everything will work out on time. So Devesh, we can do this, na? Daily, class wise, we can do. In our classes, we can do, na? This is good suggestion, sir. Thank you. Sir, and also the group wise activities which were taking place previously, nowadays it has been reduced. So if you can put the activities more, because that's the essence of a Kendriya Vidyalaya, hope you'll put up that one. Okay, thank you. We'll do. So this is about the suggestions that school side can do. So surely whatever suggestion is given by you, jo bhi aapne suggestion diye hum usko implement karenge. और अब अगर जो आप लोग कर सकते हैं, आप लोग स्कूल के लिए ऑनलाइन क्लास के लिए क्या क्या कर सकते हैं, आप क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, लर्निंग के लिए क्या क्या कर सकते हैं, वो थोड़ा सा हमारा फोकस रहेगा जानने के लिए. सर मैं तो बोलूंगा टीचर्स लोग फैंटास्टिक है. मेरा लड़का हिंदी में कुछ नहीं आता था उसको, जहां तक सच बोलने से. सो नाउ पारू शर्मा मैडम उसको इतना क्लास ले रही है, एकदम सही से ले रही है. वो एटलीस्ट इज ट्राइंग to learn Hindi, because normally all the people don't have that touch with Hindi, right? So now he is trying to push. So that is really good. So if something, you know, if we can also learn, if teacher can teach us also, where we can help our ward, that will be really great. So because even we don't know Hindi much, but we are trying our best to, you know, that if some homework can be given to parents also, means some help will be on the both the side. Like my children will be also learning it, and parallelly I'll also learn to teach him. It's a small suggestion if things works out again. Surely, sir. So, after Aryan's mother, same here. Aryan ko bhi preschool mein matlab Hindi nahi tha, abhi usko Hindi hai, but wo abhi bahut acche se padh raha hai, even poems. Likhne mein to utna acha nahi hai. बट बहुत अच्छे से सारा पोएम्स या स्टोरीज जो भी पढ़ाया गया है अभी वो बहुत अच्छे से पढ़ लेता है. थोड़ा लिखने का ही इशू है, उसने अच्छे से नहीं लिख पाता. एनी अदर? कुछ पेरेंट्स और जुड़े हुए हैं शायद, अभ्युदय, ये रोहन पेरेंट्स हैं क्या, आर्यन के पेरेंट्स हैं? हेलो, यस, हेलो. अच्छा, हाँ, आपसे बात कर आर्यन. हाँ, मैं आर्यन की और भी, हाँ, एक और है दूसरे, उनका मैंने देखा. सो दिस इज फ्रॉम पेरेंट्स. नाउ स्टूडेंट्स जो जुड़े हुए उनसे स्टूडेंट से बात करते हैं. बच्चों बात करोगे आप मुझसे? यस सर, यस सर, आपके क्लास में मुझे आता है? Yes, sir. मजा आता है बेटा, एक एक करके जवाब देना. गुड मॉर्निंग सर.
आनंद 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 मुझे बताएंगे, आनंद आपको क्लास में मजा आता है बेटा? हाँ जी सर, बहुत मजा आता सर, बहुत मजा आता। आपको सबसे बढ़िया क्या लगता है क्लास में? What do you enjoy most in your online class? बच्चे बताते हैं। सबसे ज्यादा किस में मजा आता है? बोलो। बच्चे लोग बहुत बात करते हैं। टीचर्स बात करते हैं। टीचर्स सिखाते हैं। और मजे करते हैं। अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा अब ये और कौन जुड़े हुए हमारे पास? विहान, विहान बात करोगे आप मुझसे? यस सर। गुड मॉर्निंग सर। करीबी आप डेली ऑनलाइन क्लास अटेंड करते हो विहान? यस सर, डेली रेगुलरली करता हूँ सर। आपको मजा आता है ऑनलाइन क्लास में? यस सर, बहुत मजा आता है। सारे टीचर्स बहुत अच्छे हैं, अच्छे से पढ़ाते हैं, बोलते हैं सर। टीचर बहुत अच्छे हैं। अच्छा, और अब आगे आप ऑनलाइन क्लास में क्या करना चाहते हो? प्रीति मैम अच्छी है, शोभा मैम अच्छी थी, कविता मैम अच्छी थी, पारुल मैम, प्रीति मैम सब अच्छी हैं। सारी गर्गा मैम भी। हेलो सर। परिधि, बोलो परिधि, आपका वीडियो ऑन करो बेटा। परिधि वीडियो ऑन करके बोलो बेटा। एंड डेविड सर दोनों अच्छे सिखाते हैं। अच्छा, क्या क्या करवाते हैं डेविड सर? आपको डेविड सर की क्लास में सबसे ज्यादा अच्छा क्या लगता है? मनोज सर भी अच्छे सिखाते हैं, एंजॉय करते हैं। अच्छा, अरे वाह, वेरी गुड। मैं शोभा मैम को बहुत ही मिस कर रहा हूँ। शोभा मैम छोड़ के चली गई स्कूल। अच्छा चलो, अब अभ्युदय से बात करते हैं। अभ्युदय आपका मोबाइल ऑन करो। अभ्युदय यस सर। हाँ अभ्युदय, आप बताओ। गुड मॉर्निंग। आपको आपके भैया और फादर हेल्प करते हैं पढ़ने में? ऑनलाइन क्लास में हेल्प करते हैं? मम्मी करती है। अच्छा, क्या क्या करवाती है मम्मी? होमवर्क सिखाती है। अच्छा, तो अभी अभी टीचर्स भी पढ़ाते हैं और मम्मा भी पढ़ाती है, इसलिए आपको मजा आ रहा है सीखने में? अच्छा, अब और किसी से बात करते हैं? ये मेधा, मेधा हाँ बोलो बेटा। सुब्रत कुमार हाँ बोलो सुब्रत। वीडियो ये आपका ऑफ हो रहा है सर, माइक्रोफोन ऑन करो। हाँ, myself सुब्रत कुमार, this is Carsmith. I'll join from my class. अच्छा अच्छा, हाँ बोलो बेटा। आप क्या क्या मिस करते हो ऑनलाइन क्लास में? आपको बच्चों के साथ खेलना मिस होता है? स्कूल आते तो बच्चों के साथ खेलते, थोड़ा शैतानी भी करते, ऑनलाइन क्लास मिस करते हो? हाँ, yes sir. बनाते जो आपको वीडियोस देते हैं मैं? Yes sir. क्या मजा आता है उसमें? वीडियोस कैसे लगते हैं आपको? अच्छा अच्छा, आप मुझे कोई स्टूडेंट ही बताओ कि आपको ऑनलाइन क्लास में सबसे ज्यादा बेकार चीज क्या लगती है, जिसको आप एंजॉय नहीं करते हो, जिसको लगता है कि बोर है तो मजा नहीं आ रहा ऑनलाइन क्लास में? ये मुझे नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है। म्यूजिक क्लास में बोर आता है, मेरे नंबर ही नहीं आता है।
अच्छा चलो सो वेरी वेरी थैंक यू टू ऑल द पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स हु आर कनेक्टेड सो दिस इंटरेक्शन वाज वेरी यूजफुल और ये हम फीडबैक टाइम टाइम लेते रहेंगे तो मनोज साहू सर